हेलो स्टूडेंट्स आज मैं आप लोगों को बीकॉम सेम फाइव का जो मैनेजमेंट अकाउंटिंग है उसमें चैप्टर नंबर फोर जो है कैश फ्लो स्टेटमेंट या लेकिन रोकड़ प्रभाव पत्रक उसमें मैं आज एक आप लोगों को मोस्ट इम्पोर्टेंट सम कराने वाली हूँ ठीक है ये जो सम है वो आप लोगों की टेक्स्ट बुक में नहीं है और मोस्ट इंपोर्टेंट सम है इसमें कुछ अलग ही कंसेप्ट दिया गया है इसीलिए ठीक है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को इस तरह से इंफॉर्मेश दी गई है कि फ्रॉम द फॉलोइंग फिगर्स ऑफ एल के लिमिटेड प्रीपेर स्टेटमेंट एट्ल के एल के लिमिटेड नया आगे महिति आप रोकड़ प्रवाह पत्रक तैयार कर तो यहाँ पे एडिशनल में सबसे फर्स्ट क्या बोला गया है तो द कंपनी सोल्ड वन फिक्स अर वन कॉस्ट ऑफ विच वॉज टू लेक एंड द डेप्रिशिएशन प्रोवाइडेड ऑन इट एटी थाउज એટલે કે આનું ગુજરાતી એવી રીતનું થાશે કે જે કાયમી મિલકતો છે તે એક લાખમાં વેચવામાં આવી છે અને જેની પડતર બે લાખ હતી અને તેના ઉપર ઘસારો એશી હજાર ગણવામાં આવેલ હતો. ઉસકે બાદ second અહિયાં આપે તો કંપની ઓલસો ડિસાઈડેડ ટુ રીટર્ન ઓફ અનધર ફિક્સ અસેટ કોસ્ટિંગ ફિફ્ટી સિક્સ થાઉઝન્ડ ઓન વિચ ડેપ્રિસિએશન અમાઉન્ટિંગ ફોર્ટી થાઉઝન્ડ હેઝ બીન પ્રોવાઇડેડ એટલે કે એવી રીતનું થશે કે

કેપિટલ રિઝર્વ એટલે કે જે અહીંયા આગળ મૂડી અનામત આપેલું છે તેમાંથી લેવાનું છે અને અમુક રોકાણ વેચવામાં આવે છે ચાલીસ તો કેટલા રોકાણ વેચવામાં આવે છે ડિબેન્ચર એન્ડ પ્રેફરન્સ શેર કેપિટલ કેપિટલ રિડિમ્ડ એટ ફાઈવ પર્સેન્ટ એટલે કે જે ડિબેન્ચરો અને પ્રેફરન્સ શેર છે તે પાંચ ટકા પ્રીમિયમથી પરત કરવામાં આવ્યા છે કંપની ડિસાઇડેડ ટુ વેલ્યુ સ્ટોક एट कॉस्ट वैसे प्रीवियसली डी डी प्रैक्टिस वाज़ टू वैल्यू स्टॉक एट कॉस्ट लेस टेन परसेंट डी स्टॉक अकॉर्डिंग एट डी स्टॉक अकॉर्डिंग टू बुक ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 वाज़ टू लैक्स टू लैक्स सिक्सटीन थाउजेंड डी स्टॉक एस ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च 2018 वाज़ करंटल અનુગુજત એવી રીતે થાશે કે સ્ટોક ની શરૂઆત ની કિંમત આપેલ છે 216000 એટલે કે 2017 ની અને 2018 ની 3 લાખ ની કિંમત આપેલી છે અને આમાં એવી રીતે આપેલું છે કે 10% ઓછી કિંમતે ગણાવેલ છે 210000 ઠીક હે તો इसका अभी हम लोग सॉल्यूशन करेंगे तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को यहां पे प्रिपेयर करना होगा कैश फ्लो स्टेटमेंट ठीक इस तरह से आप लोगों को दो कॉलम बनाने हैं दोनों अमाउंट का और तीसरा कॉलम यहाँ पे पर्टिकुलर का बन जाएगा ठीक है तो इस तरह से लिख देना है सबसे फर्स्ट ए क्या आएगा तो कैश फ्लो फ्रॉम ऑपरेटिंग एक्टिविटी एटले की कामगिरी जो प्रवृति रोकड़ प्रवाह मड़े उसके बाद बी यहाँ पे आता है केस फ्लो फ्रॉम इन्वेस्टमेंट एक्टिविटी એટલે કે જે રોકાણોની પ્રવૃત્તિ છે તેમાંથી જે રોકડ મળે છે તે उसके बाद यहां पे सी आता है कैश फ्लो फ्रॉम फाइनेंशियल एक्टिविटी એટલે કે નાણાકીય પ્રવૃત્તિમાંથી જે કંઈ પણ રોકડ પ્રવાહ મળે છે તે ઠીક છે ਇਸ طرح سے यहां पे આપ લોકો લખ દેના છે તેમ उसके बाद यहां पे जो આપ લોકો ઇન્ફોર્મેશનસ દી ગયે બેલેન્સ શીટ મે ਉਸકે અકોર્ડિંગ अकाउंट्स प्रिपेयर करने हैं ठीक है तो कौन कौन से अकाउंट हम लोग प्रिपेयर करेंगे तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे आएगा इक्विटी एंड लाइबिलिटीज ठीक है तो इक्विटी एंड लाइबिलिटीज में सबसे फर्स्ट इक्विटी शेयर कैपिटल तो इक्विटी शेयर कैपिटल का अमाउंट सॉरी अकाउंट हम, हम लोग प्रिपेयर करेंगे और इसमें ब्रॉड डाउन जो है वो क्रेडिट साइड आएगा ठीक है इतने के बाकी अगर लावे जाए तो जमा बाजू आवश्य उसके बाद यहाँ पे प्रेफरेंस शेयर का हम लोग अकाउंट प्रिपेयर करेंगे कैपिटल रिजर्व का भी जनरल रिजर्व ये इतना हम लोग अकाउंट प्रिपेयर करेंगे उसके बाद पीएनएल अकाउंट आप लोगों को दिया गया है ठीक है लेकिन नफा नुकसान खातु आपेलू है तो इसमें अमाउंट कितनी है वन लैख सिक्सटी थाउजेंड और टू लैख सिक्सटी थाउजेंड इन दोनों के बीच का आप लोगों को डिफरेंस निकालना है तफात निकालानों रह से तो यहाँ पे दोनों के बीच में डिफरेंस आएगा वन लाख रुपीस का ठीक है तो डायरेक्टली यहाँ पे सबसे फर्स्ट आप लोगों को डिफरेंस लिखना है वन लाख ,00 रुपीस प्लस में आएगा ठीक है क्यों क्योंकि यहाँ पे 2018 का जो है टू लैख सिक्सटी थाउजेंड उसमें से लेस करना है वन लैख सिक्सटी थाउजेंड टू थाउजेंड का ठीक है तो वन लैख डिफरेंस प्लस में आ जाएगा उसके बाद यहाँ पे डिबेंचर अकाउंट आप लोग को प्रिपेयर करना है करंट लाइबिलिटी का अकाउंट प्रिपेयर नहीं करना है ठीक है प्रपोज डिविडेंड का हम लोग अकाउंट प्रिपेयर करेंगे और लास्ट में यहाँ पे प्रोविजन फॉर टैक्स प्रिपेयर करेंगे अनपेड डिविडेंड का अकाउंट प्रिपेयर नहीं होता है वो डायरेक्टली ये जो प्रपोज डिविडेंड है उसमें इसकी अमाउंट दिखाई दे दि, दिखाने को होता है ठीक है उसके बाद यहाँ पे असेट्स में क्या क्या है तो सबसे फर्स्ट फिक्स असेट्स इसका अकाउंट हम लोग प्रिपेयर करेंगे और उसके बाद यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट आप लोगों को डेप्रिसिएशन भी दिया गया है ठीक है तो डेप्रिसिएशन का भी अकाउंट हम लोग प्रिपेयर करेंगे उसके बाद इन्वेस्टमेंट लेके रोकड़ू पण बना हुआ उसके बाद कैश का तो हम लोग लास्ट में देखते हैं और उसके बाद अदर करंट लायबिलिटीज तो इसका अकाउंट हम लोग प्रिपेयर नहीं करते हैं ठीक है थीके? तो इस तरह से यहाँ पे मैंने अकाउंट सभी प्रिपेयर कर दिए है और जितना भी बैलेंस ब्रॉड डाउन और कैरी डाउन है वो आप लोगों को लिख देना है ठीक है तो इस तरह से यहाँ पे सभी अकाउंट्स में आप लोगों को लिख देना है ब्रॉड डाउन और कैरी डाउन उसके बाद સબસ ફર્સ્ટ ઇન્ફોર્મેશન ક્યાં આપી ગઈ હમ્પની સોલ્ડ ઓન ફિક્સ રૂપી પ્રોવાઇડેડટી એક લાખમાં વેચવામાં આવેલું છે મિલકતો અને તેની પડતર કિંમત બે લાખ હતી અને એસી હજાર ઘસારો ગણવામાં આવ્યો હતો ઠીક તો અગર સબસે ફર્સ્ટ કેલ્કુલેશન કરે તો કિસ તરફ કેલ્કુલેશન હોયગા તો ટુ લેખ કે અમાઉન્ટ થી ઉમેસે થાઉઝન્ડ તો ડેપ્રિશિયેશન गिना था ठीक है तो यहाँ पे वन लेख ट्वेंटी थाउजेंड का बचेगा और उसको वन लेख के अमाउंट के साथ बेचा गया है यानी कि यहाँ पे सेल हो गया है लेकिन वेचाण कर एक लाख रुपया नु तो यहाँ पे डिफरेंस जो आएगा ट्वेंटी थाउजेंड का वो क्या हो जाएगा लॉस हो जाएगा ठीक है एटले के यहाँ अगर नुकसान थसे लॉस ड्यू टू सेल ऑफ फिक्स्ड एसेट्स એટલે કે કાયમી મિલકતો વેચાણથી જે નુકસાન થયું છે તે ઠીક છે તો સૌથી ફર્સ્ટ હમ લોકો ફિક્સ એસેટ્સ મેં અહીંયા પે આ જાતે હે તો ઇસમે હમ લોકો ને ક્યાં સેલ કિયા હે તો જીતના ભી પૈસા આયા કેટના આયા હે 1 લાખ રૂપિયો તો આપ લોકો 1 લાખ કે અમાઉન્ટ દિખાની હે ઓર અહીંયા પે કે આયેગા બેંક એકાઉન્ટ ઓર બ્રેકેટ મે લખના હોગા સેલ ઠીક હે એટલે કે વેચાણ થયું છે ઉસકે બાદ 80000 અહીંયા પે ડેપ્રિસિએશન કાઉન્ટ કિયા થા ઠીક હે એટલે કે 80000 નો ઘસારો ગણવામાં આવ્યો તો તો અહીંયા પે આયેગા ડેપ્રિસિએશન એકાઉન્ટ કેટના આયેગા 80000 રૂપિયા અો જો 20000 કા આપ લોગો કો યહા પે લોસ મિલા થા એટલે કે જે ઘસારો મળવા આવ્યો આવ્યો તો 20000 તો ઉસકી ભી યહા પે એન્ટ્રી કરને 20000 ઓર હો જાયગા પી એન એલ એકાઉન્ટ મે એટલે કે જસે નફા નુકસાન ખાતે તો ભી યહા પે આપ લોગો ક્યા કરના હે જો પી એન એલ એકાઉન્ટ મે હમ લોગ લેકે ગયા 20000 તો વો ડાયરેક્ટલી યહા પે આપ લોગો કો એ જો હે કેશ ફ્લો ફ્રોમ ઓપરેટિંગ એક્ટિવિટી એટલે કે કામગીરી જે પ્રવૃત્તિ છે તેમાંથી રોકડ પ્રવાહ તો ઇસમે પ્લસ કરના હોગા લોસ ઓન ફિક્સ્ડ એસેટ્સ એટલે કે कायमी मिलकत ऊपर जे कहीं पर खोट गई छे थे ठीक है उसके बाद यहाँ पे हम लोगों ने डेप्रीसिएशन अकाउंट भी प्रिपेयर किया है ठीक है एटले के घसारा नु खातु बनायू है तो यहाँ पे ये डेप्रीसिएशन अकाउंट तो इसमें हम लोगों ने क्या किया है क्रेडिट किया है एटी थाउजेंड तो डेप्रिसिएशन अकाउंट हम लोग डेबिट कर देंगे और यहाँ पे आएगा फिक्स्ड असेट ठीक है कायमी मिलकत खाते और एटी थाउजेंड की अमाउंट आप लोगों को लिखनी है ठीक है देन उसके बाद आगे यहाँ पे हम लोगों ने जो सेल किया है ठीक है वन लाख रुपीस का सेल किया है तो इसीलिए यहाँ पे कैश जो है वो इनकमिंग है लेकिन रोकर जो आपसे तो यहाँ पे प्लस हो जाएगा सेल ऑफ फिक, फिक्स अस ठीक है कायमी मिलकतों ने जो वेचाण थे वन लाख रुपीस का ठीक है तो इस तरह से यहाँ पे आप लोग को लिख देना है देन तो उसके बाद यहाँ पे सेकंड नंबर की इन्फॉर्मेशन ऐसी दी गई है कि द तो कंपनी आल्सो डिसाइडेड टू रिटर्न ऑफ अनदर फिक्स असेर्स कॉस्टिंग फिफ्टी सिक्स थाउजेंड ऑन विच वाज डेप्रिसिएशन अमाउंटिंग फोर्टी थाउजेंड हेज बी प्रोवाइडेड ठीक है छप्पन हजार की चालीस हजारो ठीक है तो इसमें आप लोग को करना क्या है तो सबसे फर्स्ट लिखना होगा फोर्टी थाउजेंड जो डेप्रिशिएशन है वो और यहाँ पे जाएगा डेप्रीशियशन अकाउंट में उसके बाद यहाँ पे आप लोग को पीएनएल में लेके जाना है जितना भी डिफरेंस आता है वो तो फिफ्टी सिक्स थाउजेंड माइनस फोर्टी थाउजेंड तो सिक्सटीन थाउजेंड का डिफरेंस आएगा तो वो आप लोगों को कहा लेके जाना है तो पीएनएल अकाउंट में तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे तो वो प्लस कर देंगे ठीक है प्लस क्यों करेंगे तो इसीलिए क्योंकि ये जो है वो हम लोग पी एन एल अकाउंट में लेके आए इसीलिए और ये रिटर्न ऑफ किया है तो यहाँ पे लिखेंगे फिक्स असेट्स और अमाउंट आएगी सिक्सटीन थाउजेंड ठीक है इस तरह से यहाँ पे इसकी एंट्री करनी है देन उसके बाद यहाँ पे जो डेप्रिसिएशन हम लोगों ने क्रेडिट किया है लेकिन जो जमा करम करमावेलू घसारो तो वो डेप्रिसिएशन डेप्रिसिएशन अकाउंट में हम लोग डेबिट कर देंगे और यहाँ पे आएगा फिक्स असेट और रुपीस आएगी फोर्टी थाउजेंड एटले चालीस हजार उसके बाद यहाँ पे आगे, आगे आप लोगों को क्या दिया गया है तो डेप्रिशिएशन ऑन फिक्स प्रोवाइडेड थ्री लाखेंड एट लाख साठ हजार घसारो मिलकतों कायमी मिलकतों ऊपर हतो तो वो यहाँ पे डेप्रिशिएशन अकाउंट में हम लोग क्रेडिट साइड लिख देंगे रुपीस थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड और ये जो अमाउंट है वो हम लोग पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे और यहाँ पे अकाउंट जो है वो क्लोज हो जाएगा ठीक है किस तरह से तो एटी थाउजेंड प्लस करेंगे 40, प्लस 11, 60, 000, तो आप लोगों को यहाँ पे ट्वेल्ल लाख एट्टी थाउजेंड का अमाउंट मिल जाएगा उसमें से लेस करना है 9, 20, 000, तो आप को 3, 60, का जो डिफरेंस मिलेगा वो हम लोग पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे ठीक है यहाँ पे टोटल आएगा ट्वेल लैख थाउजेंड तो यहाँ पे थ्री लैख सिक्सटी थाउजेंड हम लोग प्लस कर देंगे ठीक है और प्लस करेंगे और लिखेंगे क्या तो डेप्रिशिएशन रिटर्न ऑफ एट के घसारो है मांडीवाड़ा में आयो रूपीस थ्री लेख सिक्सटी थाउजेंड ठीक है इस तरह से लिख देना है कि कंपनी सोल्ड सम इन्वेस्टमेंट एट द प्रॉफिट ऑफ फोर्टी थाउजेंड विच वॉज क्रेडिटेड टू कैपिटल रिजर्व एटे मूड़ी अनामत नफो नफो जो कई थोड़े रोकाण पर मूड़ी अनामत खाते ली गए ठीक है तो यहाँ पे कैश रिजर्व सॉरी कैपिटल रिजर्व आप लोगों को दिया गया फोर्टी थाउजेंड का तो इतना प्रॉफिट है तो वो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे इन्वेस्टमेंट अकाउंट लेके रोकाणों खाते और अमाउंट आएगी फोर्टी थाउजेंड तो यहाँ पे ये जो अम, अकाउंट है वो क्लोज हो जाएगा ठीक है तो लिख देना है फोर्टी थाउजेंड देन उसके बाद यहाँ पे जो हम लोगों ने इन्वेस्टमेंट अकाउंट बनाया है उसमें हम लोग क्या करेंगे तो फोर्टी थाउजेंड का क्या था तो प्रॉफिट था तो प्रॉफिट जो होता है वो हम लोग यहाँ पे लिखते हैं पीएनएल अकाउंट और सॉरी पी एन एल नहीं बल्कि सीआर अकाउंट ठीक है क्यों क्योंकि ये जो प्रॉफिट है वो सीआर अकाउंट में लेके जाना था इसीलिए तो यहाँ पे आएगा फोर्टी थाउजेंड और अभी जो डिफरेंस आएगा वो यहाँ पे हो जाएगा बैंक अकाउंट एटले के थे बैंक खाते और ब्रैकेट में लिखना होगा सेल एटले के वेचाण खाते ठीक है तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट फोर लेख प्लस करेंगे हम लोग फोर्टी थाउजेंड तो टोटल तो हो जाएगा फोर लैख फोर्टी थाउजेंड उसमें से हम लोग माइनस करेंगे थ्री लैख ट्वेंटी थाउजेंड तो यहाँ पे डिफरेंस कितना आएगा वन लैख ट्वेंटी थाउजेंड એટલે કે 1,20,000 નો તફાવત આવશે વો કે હો જઈગા સેલ હો જઈગા ઠીક હે યાની કે સેલ ઓફ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ એટલે કે રોકાણનું વેચાણ થઈ જશે તો યે જો સેલ હે વો હમ લોગ બી યાની કે કેશ ફ્લો ફ્રોમ ઇન્વેસ્ટમેન્ટ એક્ટિવિટી હે ઉસમે પ્લસ કર દેંગે ઠીક હે रूपीस वन लेख ट्वेंटी थाउजेंड इस तरह से आप लोगों को एंट्री करनी है उसके बाद यहाँ पे आगे आप लोगों को फिफ्थ नंबर कर दिया गया है कि डिबेंचर एंड प्रीमियम जो है वो रिडीम किया है फाइव परसेंट प्रीमियम के साथ ठीक है पांच टका प्रीमियम साथ कर तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे हम लोगों ने डिबेंचर अकाउंट प्रिपेयर किया है तो इन दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आ रहा है वो निकलना है तो फोर लैख उसमें से माइनस करेंगे टू लेख एटी थाउजेंड तो बचा कितना वन लैख ट्वेंटी थाउजेंड इसमें अभी हम लोग प्लस करेंगे फाइव परसेंट यानी कि वन लैख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड आप लोगों को देना होगा तो यानी कि यहाँ पे क्या हो जाएगा बैंक अकाउंट और ब्रैकेट में लिखना होगा रिडीम एट लेके परत कर और इसमें यहाँ पे सिक्स थाउजेंड का क्या हो जाएगा प्रीमियम ठीक है तो वो आप लोगों को पीएनएल अकाउंट में लेके जाना है और अमाउंट आएगी सिक्स थाउजेंड की ठीक है अगर यहाँ पे शेयर का प्रीमियम अकाउंट आप लोगों को दिया गया होता तो ये डायरेक्ट हम लोग पी अकाउंट में नहीं लेके जाए, जा, नहीं लेके जाते मगर कहाँ लेके जाते तो शेयर प्रीमियम अकाउंट में ठीक है एटले की यहाँ अगर जो शेयर प्रीमियम नु खातू आपल हत तो आज रकम छे नफा नुकसान खाते नहीं पढ़ शेर प्रीमियम खाते लाई जाते ठीक है तो यहाँ पे सिक्स थाउजेंड जो है वो उसकी एंट्री हम लोग यहाँ पे कर देंगे रिडीम प्रीमियम ओ डिबेंचर એટલે કે ડિબેન્ચર નું પરત પ્રીમિયમ ઓર અમાઉન્ટ આઈ ગઈ ₹6000 ની ઠીક હે તો અહીંયા પે બંને સાઈડ સોરી બંને સાઈડ અહીંયા ટેલી હો જાઈગા 4 लाख 6000 ઓર અહીંયા પે આગા 4 लाख 6000 ઉસકે બાદ આગે હમ લોગ દેખેંગે પ્રેફરન્સ શેર તો પ્રેફરન્સ શેર હમ લોગો કો રિડીમ karna hai ઇન દોનો કે બીચ કા ડિફરન્સ કિતના હે 1,20,000 ઠીક હે તો અહીંયા પે રિડીમ હમ લોગ કરેંગે તો 1,26,000 કા અમાઉન્ટ આ જાયેગા ઓર યે હોગા બેંક એકાઉન્ટ એટલે કે બેંક ખાતા ઓર બ્રેકેટ મે લખના હોગા રિડીમ એટલે કે જે પરત કર્યા છે તે और यहाँ पे कितना आएगा डिफरेंस सॉरी थाउजेंड का ठीक है ये भी हम लोग लेके जाएंगे पी एन एल अकाउंट में तो यहाँ पे भी सेम टोटल हो जाएगा फोर लैक्स सिक्स थाउजेंड और यहाँ पे भी फोर लैख सिक्स थाउजेंड ठीक है तो यहाँ पे सिक्स थाउजेंड जो है सिक्स थाउजेंड जो है वो हम लोग पीएनएल अकाउंट में लेके जाएंगे तो वो यहाँ पे आप लोगों को प्लस करना होगा कि रिडीम प्रीमियम ऑफ प्रेफरेंस शेयर और अमाउंट आएगी सिक्स थाउजेंड रुपीज की ठीक है उसके बाद यहाँ पे आगे आप लोगों को सिक्स नंबर की इन्फॉर्मेशन किस तरह से दी गई है तो स्टॉक जो है वो टेन परसेंट लेस के साथ दिखाया गया है टू थाउजेंड सेवेंटीन में और कितनी अमाउंट है टू लैख सिक्सटी थाउजेंड और लास्ट में 2018 का क्लोजिंग कितना है थ्री लाख रुपीज ठीक है तो यानी कि इसमें आप लोगों को कैलकुलेशन किस तरह से करनी है टू लेख सिक्सटीन थाउजेंड जो है वो टेन परसेंट लेस किया गया यानी कि हंड्रेड होता है उसमें से टेन परसेंट लेस हम लोग करते हैं तो नाइनटी आता है आंसर तो ये जो अमाउंट दिया गया है है वो के के सामने है। तो यहां पे 100 के सामने तो पे कितना तो अभी आप लोगों को क्रॉस मल्टीप्लाई यहाँ पे करना होगा तो टू लैख सिक्सटीन थाउजेंड इंटू हंड्रेड डिवाइडेड बाय नाइनटी तो आप लोगों को यहाँ पे फाइनल आंसर मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पे मिल जाएगा टू लैख फोर्टी थाउजेंड तो ये जो है वो रियल अमाउंट है अभी इन दोनों में क्या हुआ है इंक्रीज हुआ है ठीक है कि वधारो थेल से तो कितना इंक्रीज हुआ है तो टू लैख सिक्सटी थाउजेंड हम लोग माइनस करेंगे तो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का इंक्रीज हुआ है तो यानी कि आप लोगों को यहाँ पे माइनस करना होगा इंक्रीज इन स्टॉक अमाउंट कितनी आएगी ट्वेंटी फोर थाउजेंड की ठीक है इस तरह से लिखना है देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को करना क्या है तो ये जो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का इंक्रीज हुआ है एटले की चौबीस हजार नोधारो थे वो हम लोग यहाँ पे प्लस करेंगे करंट अस में ठीक है वो हम लोग जब भी यहाँ पे पहुंचेंगे तब मैं आप लोगों को बता दूंगी कि कैसे करना है जो भी ये वीडियो को देख रहा है वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दे और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलना तो अभी यहाँ पे आगे जितनी भी इन्फॉर्मेशन थी वो हम लोगों ने ले ली तो सबसे फर्स्ट हम लोग क्या करेंगे तो यहाँ पे जो लाइब्रेटी साइड है वो हम लोग कंप्लीट कर देंगे ठीक है तो सबसे फर्स्ट यहाँ पे इक्विटी शेयर है तो इस ये हम लोगों को इन्फॉर्मेशन जो दी गई है वो देखने से पहले हम लोग यहाँ पे अकाउंट क्लोज कर देंगे ठीक है जितना पण खाता छे ते अगर बंद करवा तो से तो यहाँ पे डेबिट साइड आएगा सिक्सटीन लाख उसमें से ट्वेल्व लाख हम लोग माइनस करेंगे तो फोर लाख का अमाउंट आए, आएगा ये क्या हो जाएगा इश्यू हो जाएगा ठीक है और यहाँ पे आप लोगों को लिखना होगा बैंक अकाउंट एटले के बैंक खाते और ये क्या हो, किया होगा तो इश्यू किया होगा एटले के बाहर पाड़े से तो यानी कि इसका मतलब क्या है तो केस जो है वो इनकमिंग है लेके रोकर जैसे आवे छे तो यहाँ पे आप लोगों को प्लस करना होगा फोर लाख रुपीस ठीक है लास्ट में सी में क्यों क्योंकि ये जो है वो फाइनेंशियल एक्टिविटी है इसीलिए उसके बाद यहाँ पे जो प्रेफरेंस है वो भी अकाउंट क्लोज हो गया उसके बाद सीआर भी क्लोज हो, हो गया अभी यहाँ पे जनरल रिजर्व कितना आता है तो सबसे फर्स्ट एट लाख में से हम लोग माइनस करेंगे सिक्स लाख एटी थाउजेंड तो आप लोगों को वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का यहाँ पे अमाउंट मिल जाएगा ठीक है एट लेख माइनस सिक्स लेख एटी थाउजेंड तो वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड का अमाउंट मिला वो हम लोग लेके जाएंगे पीएनएल अकाउंट में रिटर्न ऑफ करेंगे ठीक है मांडीवाड़ा माओ से तो यहाँ पे प्लस करेंगे जी आर यानी कि जनरल रिजर्व रिटर्न ऑफ अमाउंट आएगी वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड रुपीज की ठीक है उसके बाद यहाँ पे डिबेंचर में आप लोगों को कुछ भी नहीं करना क्यों क्योंकि ये जो अकाउंट है वो ऑलरेडी क्लोज हो गया है उसके बाद प्रपोज यहाँ पे प्रोविजन फॉर टैक्स दिया गया है ठीक है कर वेरानी जोगवाई तो इसके लिए यहाँ पे कुछ भी आप लोगों को इन्फॉर्मेशन नहीं दी गई है तो क्या करना है तो जो भी पहले का था वो आप लोगों को पे कर देना है ठीक है तो यहाँ पे जाएगा बैंक अकाउंट में अमाउंट आएगी थ्री लाख सिक्सटी थाउजेंड का और ये जो डिफरेंस आएगा थ्री लैख फोर्टी थाउजेंड रुपीज का वो हो जाएगा प्रोविजन फॉर करंट ईयर ठीक है तो ये आप लोगों को पीएनएल में रिटर्न ऑफ करना है एटले की नफा नफा नुकसान मांडीवाड़ा माव से ठीक है तो थ्री लाख फोर्टी थाउजेंड तो सबसे फर्स्ट आप लोगों को क्या करना होगा तो यहाँ पे प्लस करना होगा प्रोविजन फॉर टैक्सेशन कितना प्रोविजन किया हम लोगों ने थ्री लैख फोर्टी थाउजेंड का अमाउंट का ठीक है तो यहाँ पे लिखेंगे थ्री लैख फोर्टी थाउजेंड और यहाँ पे पे कितना किया है तो थ्री लैख सिक्सटी थाउजेंड का पे किया है तो यहाँ पे माइनस हो जाएगा थ्री लैख सिक्सटी थाउजेंड इस तरह से कर देना है देन उसके बाद यहाँ पे प्रपोज डिविडेंड तो अभी प्रपोज डिविडेंड में आप लोगों को एक और इन्फॉर्मेशन दी गई है कि यहाँ पे क्या है तो अनपेड डिविडेंड है कितना सिक्सटीन थाउजेंड का तो यानी कि प्रपोज डिविडेंड वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड आप लोगों को पे करना है तो यहाँ पे कितना आएगा अनपेड आएगा सिक्सटीन थाउजेंड रुपीज का तो अभी हम लोग माइनस करेंगे वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड माइनस सिक्सटीन थाउजेंड तो वन लाख फोर थाउजेंड जो होगा वो हम लोग डिविडेंड पे करेंगे ठीक है यहाँ पे जाएगा बैंक अकाउंट में एटले के जैसे बैंक खाते और अमाउंट वन लेख फोर थाउजेंड का पे करना है और यहाँ पे डिफरेंस कितना आएगा तो वन लेख फोर्टी फोर थाउजेंड का डिफरेंस आएगा वो हो जाएगा प्रपोज डिविडेंड एटले के सूचित डिविडेंड था से फॉर करंट ईयर एट्ले के चालू वर्षित डिविडेंड था से ठीक है तो वन लेख फोर्टी फोर थाउजेंड जो है वो यहाँ पे आप लोग को प्लस करना है प्रपोज वन लेख फोर्टी फोर थाउजेंड उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को क्या करना है तो लास्ट में जो सी है उसमें माइनस करना होगा डिविडेंड पे तो कितना यहाँ पे पे किया है तो और यहाँ पे अमाउंट आप लोगों को वन लैख फोर थाउजेंड की माइनस कर देनी है ठीक है इस तरह से करना है देन उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को ये जो प्रपोज डिविडेंड होगा वो क्लोज हो जाएगा तो यहाँ पे अगर टोटल करेंगे तो टू लैख सिक्सटी फोर थाउजेंड आंसर मिल जाएगा ठीक है यहाँ पे भी सेम हो जाएगा टू लैख सिक्सटी फोर थाउजेंड यहाँ पे डेप्रिसिएशन अकाउंट जो है वो ऑलरेडी क्लोज हो गया है उसके बाद यहाँ पे फिक्स असेट्स का अकाउंट हम लोग क्लोज करेंगे एटले के कायमी मिलकतों का खातू बंद कर तो यहाँ पे सबसे फर्स्ट वन लेख प्लस करेंगे एटी थाउजेंड प्लस करेंगे ट्वेंटी थाउजेंड प्लस करेंगे फोर्टी थाउजेंड प्लस सिक्सटीन थाउजेंड प्लस करेंगे थर्टी एट लैख ठीक है उसके बाद इसमें से आप लोगों को माइनस करना होगा थर्टी टू लैख तो आप लोग को डिफरेंस मिल जाएगा एट लेख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड का ठीक है तो ये क्या होगा परचेस होगा क्यों क्योंकि डेबिट साइड आया है इसीलिए तो यहाँ पे आप लोगों को लिख देना है बैंक अकाउंट बैंक खाते और ब्रैकेट में लिख देना है परचेस ए लेके खरीदी था से और दोनों साइड का टोटल सेम हो जाएगा ठीक है तो यहाँ पे आप लोगों को माइनस करना है कि परचेस ऑफ फिक्स असेट ए लेके जो कायमी मिलकतों से तेन खरीदी करम आई माइनस करेंगे एट लेख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड ठीक है इस तरह से कर देना है देन उसके बाद यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट अकाउंट है उसका हम लोग क्लोज करेंगे तो यहाँ पे तो ऑलरेडी हम लोगों ने अकाउंट जो है वो टोटल करके क्लोज कर दिया था तो फाइनल अभी हम लोग जो बैलेंस शीट में इन्फॉर्मेशन दी गई है उसके ऊपर आते हैं तो यहाँ पे इक्विटी हो गया उसके बाद प्रेफरेंस भी आ गया कैपिटल रिजर्व वो भी आ गया जनरल रिजर्व भी आ गया ये भी हम लोगों ने पीएनएल अकाउंट ले लिया डिबेंचर अकाउंट भी आ गया करंट लाइबिलिटीज ठीक है तो भी यहाँ पे करंट लाइबिलिटीज में क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है एटले की वधारो थसे तो ऑलरेडी हम लोग प्लस ही करेंगे अभी कितना इंक्रीज हो रहा है तो 5, 20, में से माइनस करेंगे 4, 80, 000, तो फोर्टी थाउजेंड का इंक्रीज हो रहा है तो प्लस करेंगे करंट लायबिलिटीज इंक्रीज ठीक है छे, 40, का उसके बाद ये ले लिया और करंट लायबिलिटीज ले लिया ठीक है उसके बाद प्रपोज डिविडेंड आ गया प्रोविजन फॉर टैक्स भी आ गया अनपेड डिविडेंड भी आ गया ठीक है तो लायबिलिटी साइड हमारा कंप्लीट होता है उसके बाद असेट साइड तो फिक्स असेट आ गया हमारा डेप्रिसिएशन अकाउंट भी हम लोगों ने ले लिया है ठीक है उसके बाद यहाँ पे इन्वेस्टमेंट भी ले लिया और केस हम लोग लास्ट में लेंगे और यहाँ पे अधर करंट लाय असेट्स दिया गया है एटले के अन्य चालू मिलकतों जो आप पे उसमें कितना है यहाँ पे क्या हो रहा है इंक्रीज हो रहा है तो आप लोगों को माइनस करना है ठीक है तो इंक्रीज कितना टू लेख का हो रहा है तो माइनस करना होगा टू लेख मगर यहाँ पे माइनस तो टू लेख आएगा उसमें आप लोगों को क्या करना है तो ये जो ट्वेंटी फोर थाउजेंड का स्टॉक था तो वो तो ऑलरेडी इसमें इंक्लूड ही था तो प्लस करना है ट्वेंटी फोर थाउजेंड ठीक है लेकिन चौबीस हजार प्लस थे तो फाइनल आप लोगों को टू लेख लिखना है उसमें से प्लस करना होगा ट्वेंटी फोर थाउजेंड तो वन लेख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड माइनस में अमाउंट मिल जाएगी ठीक है इस तरह से यहाँ पे आप लोगों को लिख देना है देन उसके बाद पे जो हम लोगों ने रिडीम किया था डिबेंचर एंड प्रेफरेंस शेयर ठीक है तो उसकी अमाउंट हम लोगों ने लास्ट में यहाँ पे लिखी नहीं है तो वो लिख देंगे अमाउंट कितनी है वन लैख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड और यहाँ पे भी है वन लैख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड तो यहाँ पे माइनस करेंगे वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रिडीम ऑफ डिबेंचर्स और यहाँ पे आएगा वन लाख ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड रिडीम ऑफ प्रेफरेंस शेयर ठीक है इस तरह से कर देना है देन उसके बाद यहाँ पे एक हम लोग टोटल करेंगे तो सबसे फर्स्ट वन लेख प्लस ट्वेंटी थाउजेंड प्लस सिक्स थाउजेंड प्लस थाउजेंड माइनस ट्वेंटी फोर थाउजेंड प्लस वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड प्लस थाउजेंड प्लस थ्री लैख सिक्स थाउजेंड माइनस वन लैख सेवेंटी सिक्स थाउजेंड प्लस थ्री फोर्टी थाउजेंड प्लस करेंगे सिक्सटीन थाउजेंड और माइनस करेंगे थ्री लैख सिक्सटी थाउजेंड तो आप लोगों को यहाँ पे फाइनल कितना मिलेगा फाइव नाइन्टी टू थाउजेंड मिल जाएगा उसके बाद बी का कितना हो जाएगा तो प्लस करना होगा एट लैख फिफ्टी सिक्स थाउजेंड तो आप लोगों को माइनस में सिक्स लैख थर्टी सिक्स थाउजेंड मिल जाएगा उसके बाद में कितना आएगा? तो वन लाख ट्वेंटी करेंगे माइनस में प्लस करेंगे फोर लैख रुपीज और माइनस करेंगे वन फोर थाउजेंड तो आप लोगों को यहाँ पे फोर्टी फोर थाउजेंड का प्लस में आंसर मिल जाएगा देन उसके बाद ये तीनों का हम लोग टोटल करेंगे ठीक है ए प्लस बी प्लस सी तो यानी कि 44,000 प्लस करेंगे फाइव लैख नाइनटी उसमें से माइनस करेंगे सिक्स लैख थर्टी तो यहाँ पे बैलेंस कितना बचेगा कुछ भी नहीं आएगा जीरो आ जाएगा ठीक है और उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को कैश में कितना दिया गया है अमाउंट तो कैश में कितना दिया गया टेन थाउजेंड ओपनिंग का है तो प्लस हम लोग करेंगे टेन थाउजेंड ओपनिंग का तो यहाँ पे टोटल कितना हो जाएगा टेन थाउजेंड यहाँ आएगा तो यहाँ पे क्लोजिंग टेन थाउजेंड है टेन थाउजेंड ही है यानी कि यहाँ पे सम हमारा टैली हो रहा है ठीक है तो यानी कि ये जो सम है वो हमारा राइट है तो यहाँ पे जब भी इस तरह से आप लोगों को एग्जाम में पूछा जाए तो आप लोगों को सॉल्व करना होगा ठीक है आई होप यू अंडरस्टैंड एंड थैंक यू ऑल